बरगढ़ पुलिस को बड़ सफलता 700 अधिक कफ सिरप बोतल जबत होती। भुवनेश्वर बरगढ़ अभिमुखे जासुवा शह शह बोतल कफ सिरप जबत कर सफल होती बरगढ़ टाउन थाना पुलिस। बरगढ़ एसपी नेतृत्व में गठन कर एक स्वतंत्र टीम कौन सूत्र खबर पर जगी रही तेज कफ सिरप भुवनेश्वर आसी बरगढ़ में पहुंचा पर अभियुक्त को माड़ी बसी पुलिस। तेज घटना 5100 टंका नगद जबत करता बेले 2टी स्कूटी और 2टी मोबाइल फोन सहित 4 जन को गिरफ्त कर बरगढ़ पुलिस। आलोक महालिक टीम सहित नौती होटल पछाड़े गोटे रेड कला से दीटा गाड़ी धरले बाइक धरले 720 पैकेट धराई कोरेक्स और 5100 टंका दीटा एक्टिवा जो गोटे हीरो होंडा एक्टिवा और गोटे सुजुकी आसेस मैंने दीर्घ दिन है मुझे बंद करते पुणी भुवनेश्वर आसी जस्ट लैंड कर धराई धरा पड़ा कोरेक्स मूल्य पाखापाखि 4 लाख टका हम मझे सप्ताह भितर इरिटेटिंग क्राइम होता चिंता होता से मैंने रबरी केस कर टाउन 5 लोक बांधी रबरी केस रुराल बांधी रबरी केस 2टा बांधी अच्छा सदर थाना गंजी धरा पड़ी 2 जन